जयपुर में मानसून की पहली बारिश के साथ ही टोंक रोड पर नगर निगम ऑफिस के पास सड़क का बड़ा हिस्सा धंस गया, जिससे इलाके में अफरा तफरी मच गई। सड़क धंसने से बने बड़े गड्ढे के कारण पुलिस ने एहतियातन आधी सड़क पर यातायात रोक दिया। सूचना मिलते ही जयपुर विकास प्राधिकरण की टीम मौके पर पहुंची और मलबा डालकर गड्ढा भरने का काम शुरू किया गया। राहत की बात यह रही कि हादसे के समय वह कोई वाहन या राहगीर नहीं गुजर रहा था। घटना के बाद स्थानीय लोगों ने विकास कार्यों की गुणवत्ता पर सवाल उठाते हुए प्रशासन पर लापरवाही और भ्रष्टाचार के आरोप लगाए।